Dear students, Assalamu alaikum. I welcome you all to the lecture 9 of our module Global Marketing. Today's lecture is about global markets, where we will discuss about global buyers' behavior, and these buyers will include consumers, business markets, and government markets. Before we proceed and talk about these global markets in detail, let's see what we discussed in our last lecture. In our last lecture, we talked about international and global legal forces. In discussing about international and global legal forces, we discussed about types of laws which are in implementation across the globe. We started our discussion with the discussion of common law, where we said it is derived from English law, which was formed in United Kingdom and which is nowadays implemented those countries which were under British rule, Commonwealth countries like United States, Canada, United Kingdom and several other countries. Then we discussed about civil law or civil code law, and we talked that this law is based on Roman tradition of premise of written laws. Difference between civil law and common law was that in common law, jury is usually present in the hearing of case and they usually decide about the decision of the case. But in common law, civil law or code law, judges are the one who take the decision about the outcome of the case. Additionally, then we talked about Islamic law. And in talking about the Islamic law, we said it is based on the Sharia and it is based on the law which was given to the humanity by Allah Almighty, and it is written in the Quran, Hadith and Sunnah. And we said that majority of the countries which are Muslim, they do not follow Sharia or Islamic law, but in some countries these Sharia Islamic laws are observed, like in Saudi Arabia, where you can see that interest is prohibited, drinking of alcohol is prohibited, and they give punishments based on or written in Sharia law or Islamic law. Then we last discussed about socialist law, and we said that it arises from the Marxist ideological system established in China, Russia and other Eastern bloc countries during 20th century. Under Marxist law, economic power was often centralized and market economies were virtually unknown. No more, some of the countries do follow this law today, but majority of them have abolished this law. Then we talked about attitude towards law, and while discussing about attitude towards law, we said that several nations have different attitude towards the law, and they have different opinion about observing the law. Like we talked about the example of Egypt, where we said that Egyptians, they have negative attitude towards the law. If you make them follow the law with punishment and with force, this may follow the law, but they may not like following the law. Then in discussing about these attitude towards the law, we talked about that there are two basic criteria that suggest attitude towards the rule: the level of power distance and whether a society has a positive or a negative human nature orientation. And we said in majority of the countries, Western countries, they have very low power distance and very positive human nature orientation. This is why they themselves feel that they should follow the law and they don't require the force or punishment or something else to make them follow the law. Then we were discussing about
legal evolution, how did changes in, how did some amendments in laws come, and how we managed to change the law, and what are the implications for foreign companies. Foreign companies, while discussing about this legal evolution, we thought that they should be very much aware of the changes which can come on in the law, and they should try to manage their actions and try to develop their strategies accordingly. They have to be very much aware of the things which can happen in near future with the law. And we were talking about one area of the law which has seen a considerable evolution is product liability law. In some countries, if there is a defective product, distributor and manufacturer are the liable, but in other countries, if there is a defective product, these parties are not considered liable. A second area of law that varies from country to country involves bankruptcy. Bankrupt अगर कोई organization हो जाती है तो what sort of actions they take, what government does is very different from country to country. In Japan or Germany, these matters are handled behind the closed doors by the bank, but in USA they try to save the creditors, and they try to pull the creditor out of crisis, and huge losses are settled out of court, and experience is jo loss hote hain wo usually companies ko hote hain, creditors ko nahi aate. In China, bankruptcies were unheard of under communist system until China drafted its first bankruptcy code in 1988. In United Kingdom, Canada and France, the laws governing bankruptcy favor creditors, and in many who rose with the dot-com boom went under with its demise. In 2001, many Americans were hurrying to file for bankruptcy, and so these laws vary from countries to countries. Then we were talked about forecasting and managing regulatory change, and while discussing about these regulatory change, we said okay, how can we manage to find out beforehand what sort of changes could occur and what we can do. And while discussing about these things, we discussed four strategic options for a company to consider when faced with regulatory change. In these four strategies, we talked about alter ki jab apne baat ki thi, we said the company can bargain to get the government to alter its policy or actions, which is very difficult क्योंकि कंपनीज इतनी पावरफुल नहीं होती कि वो गवर्नमेंट से उसकी पॉलिसी और उसके एक्शंस को चेंज करवाएं. देन वी टॉक्ड अबाउट के कंपनीज व्हाट कैन डू इज दे कैन डू अवॉइड. अवॉइड क्या होता है, द कंपनी कैन मेक स्ट्रेटजिक ऑप्शन मूव्स दैट बाईपास द इंपैक्ट ऑफ गवर्नमेंट एक्शंस. एंड नेक्स्ट थिंग दे कैन डू इज दे कैन एक्सीड, द कंपनी कैन एडजस्ट इट्स ऑपरेशन टू कंप्लाई विद गवर्नमेंट रिक्वायरमेंट्स. वो अपने आप को चेंज कर सकती हैं कंपनीज और उस तरह काम कर सकती हैं जैसे कि गवर्नमेंट को रिक्वायर्ड है और जैसे गवर्नमेंट चाहती है. सो इन अदर वर्ड्स दे कैन एग्री टू गवर्नमेंट. देन एलाई इज अनदर स्ट्रेटजी, द कंपनी कैन अटेम्प्ट टू अवॉइड सम रिस्क ऑफ गवर्नमेंट एक्शंस बाय सीकिंग स्ट्रेटजिक अलायंस. कंपनी दूसरी कंपनी के साथ मिलकर स्ट्रेटजिक अलायंस बना सकती हैं और अवॉइड कर सकती हैं गवर्नमेंट के एक्शंस को. देन आफ्टर दैट वी टॉक अबाउट मैनेजिंग पॉलिटिकल रिस्क. पॉलिटिकल रिस्क क्या होता है उस पर हमने डिस्कस किया था. इट इज़ द पॉसिबिलिटी एंड अनएक्सपेक्टेड and dramatic change due to political forces will result into adverse circumstances for business operations. ठीक है, अगर कोई चेंज आती है, गवर्नमेंट की चेंज आती है, पॉलिटिकल सिस्टम की चेंज आती है, तो उसके नेगेटिव इम्पैक्ट क्या होंगे उस कंपनी के ऊपर, ये हम मैनेजिंग पॉलिटिकल रिस्क में ये सारे डिसीजंस लेते हैं कि हाउ कैन वी अवॉइड दोज रिस्क, वट सॉर्ट ऑफ स्ट्रेटजी वी नीड टू अडॉप्ट, हाउ टू कीप अपर्सल अब्रप्ट विद दीज कमिंग चेंजेस. सो गवर्नमेंट में एक अनएक्सपेक्टेड कूप हो जाता है, जैसे कि पाकिस्तान में बहुत ये कॉमन है कि आर्मी टेक ओवर कर लेती है गवर्नमेंट को, और डेमोक्रेसी हमेशा आर्मी से थ्रेटेंड होती है. सो इस तरह की चेंजिंग्स अगर आती हैं तो व्हाट फॉरेन कंपनीज कैन डू इज़ वन ऑफ द इम्पोर्टेंट
things which they need to consider. इस पे हमने बात की थी जो चेंजिंग आई है 1979 के रेवोल्यूशन में, इस्लामिक रेवोल्यूशन आया था जो ईरान में, उसका बहुत सारा नुकसान फॉरेन कंपनीज को हुआ, जिसमें यूएसए की कंपनीज टॉप ऑफ द लिस्ट में थी. यूएसए के एम्बेसडर्स और एम्बेसी के स्टाफ को होस्टेज बना लिया इन इस्लामिस्ट रेवोल्यूशनरीज ने. द नेक्स्ट थिंग विच हैपेंड इज बहुत सारी कंपनीज को जो क्रेडिट्स पे उन्होंने मर्चेंडाइज अपना सेल किया हुआ था ईरान में, वो लॉस में चला गया. उसकी क्रेडिट, उसकी पेमेंट को लेना उन बायर से, दैट वाज द चैलेंज जो के उन्हें फेस करना पड़ा. देन वी कैन सी रिस्क रिडक्शन स्ट्रेटजीज क्या हैं, हम कैसे रिस्क को रिड्यूस कर सकते हैं. उसमें हमने एक स्ट्रेटजी डिस्कस की थी जो कि लोकल पार्टनर्स की थी. लोकल पार्टनर्स की स्ट्रेटजी डिस्कस करते हुए हमने कहा था कि व्हाट वी कैन डू इज़ वी कैन, हमारी फॉरेन कंपनी अगर हम किसी और कंट्री में जाते हैं तो हमारी फॉरेन कंपनी अपने लोकल पार्टनर से पार्टनरशिप कर सकती है, हम उनको अपना एलाय बना के उस कंट्री में अपना बिजनेस कर सकते हैं. बहुत सारी कंपनीज जैसा कि जनरल मोटर्स, ये जब चाइना में गई तो उन्होंने चाइनीज़ कंपनी के साथ स्ट्रेटजिक अलायंस बनाया और चाइना में बहुत सारी गाड़ियां इन्होंने इंट्रोड्यूस की. और इसके साथ बहुत सारी और जनरल मोटर्स एंटर्ड इनटू जॉइंट वेंचर इन ईरान विद अ पार्टनर क्लोजली कनेक्टेड विद शाह. बट जब शाह के साथ कुछ प्रॉब्लम्स हुई, जब ईरान का रेवोल्यूशन आया तो शाह के साथ जो कनेक्टेड कंपनीज थी उन्हें भी प्रॉब्लम हुई. और इसके साथ उन कंपनीज के जो पार्टनर थे दे आल्सो हैड टू सफ़र. तो जनरल मोटर्स को उस पर लॉसेस बहुत सारे उठाना पड़े. देन व्हाट वी कैन डू इज़ वी कैन मिनिमाइज एसेट्स एट रिस्क. हम इंस्टेड ऑफ बाइंग अवर एसेट्स, हम बोरो कर लेते हैं एसेट उस कंट्री में जिस कंट्री में हम बिजनेस कर रहे हैं. इसके साथ हम ऐसा भी कर सकते हैं कि हम क्रेडिट पे बैंक से लोन लेकर उस कंट्री के बैंक से जिस कंट्री में हमारे बिजनेस है उस बैंक से लोन लेकर हम क्रेडिट पे अपनी एसेट्स परचेज करते हैं. इसका ये फ़ायदा होगा कि अगर कोई पॉलिटिकल चेंज आती है तो एंटी फॉरेन कंपनीज गवर्नमेंट आती है तो दे विल बी थिंकिंग ट्वाइस, बिकॉज पैसा जो लगा होगा वो बैंक्स का लगा होगा और वो बैंक्स नेशनल बैंक होंगे उस कंट्री में जिसमें हमारी कंपनी अपना काम कर रही होगी. सो दिस इज़ वाई हम अपने एसेट्स को मिनिमाइज करते हैं, हम एसेट्स की ऑनरशिप अपने पास नहीं रखते. हम कोशिश करते हैं जितनी हो सके ये एसेट्स बोरो किए जाएं. देन पॉलिटिकल रिस्क इंश्योरेंस भी हम करा सकते हैं. बहुत सारी कंपनी इंश्योरेंस कंपनीज, बड़ी इंश्योरेंस कंपनीज, वो फॉरेन कंपनीज की इंश्योरेंस करती हैं कि अगर इन केस ऑफ पॉलिटिकल चेंज कोई आपके एसेट्स में लॉस होता है देन वी विल बी टेकिंग केयर ऑफ योर एसेट्स, हम आपकी रिफंड करेंगे, हम आपको इंश्योरेंस का पैसा देंगे. नाउ लेट्स डिस्कस अबाउट आवर करंट चैप्टर दैट इज़ ग्लोबल बायर बिहेवियर और ग्लोबल मार्केट्स. इस चैप्टर की आउटलाइन हम देख लेते हैं कि इसमें हम क्या डिस्कस करेंगे. वी विल स्टार्ट फ्रॉम अंडरस्टैंडिंग बायर्स, जो कि कंज्यूमर बायर से हम स्टार्ट करेंगे, कंज्यूमर मार्केट से. देन हम बिजनेस मार्केट डिस्कस करेंगे एंड देन हम गवर्नमेंट मार्केट्स को डिस्कस करेंगे इवेंचुअली. लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स इस चैप्टर के, आफ्टर स्टडिंग दिस चैप्टर यू शुड बी एबल टू लिस्ट द फैक्टर्स दैट इन्फ्लुएंस कंज्यूमर एबिलिटीज टू बाय एंड एक्सप्लेन हाउ दिस अफेक्ट वेरियस नेशनल मार्केट्स. आफ्टर लर्निंग दिस चैप्टर आप इस काबिल हो जाएंगे कि आप वो फैक्टर्स फाइंड आउट कर सकें जो कंज्यूमर को अफेक्ट करते हैं, देयर एबिलिटी टू बाय को अफेक्ट करते हैं, और उसकी बेस पे आप मुख्तलिफ स्ट्रेटजीज बना सकते हैं कि कैसे कंज्यूमर को इनेबल किया जाए सो दैट दे कैन बाय अवर प्रोडक्ट्स और सर्विसेज. देन हम डिस्क्राइब करेंगे मास्लोज हायरार्की ऑफ नीड्स मॉडल एंड अप्लाई टू कंज्यूमर इन डिफरेंट कल्चर्स. मास्लो हायरार्की ऑफ नीड मॉडल वेरी फेमस मॉडल है, हम वो भी डिस्कस करेंगे और कोशिश करेंगे इसको डिफरेंट कल्चर के हिसाब से इसकी लिमिटेशंस भी देखें. वी विल गिव यू शुड बी एबल टू गिव एग्जांपल्स ऑफ हाउ कंज्यूमर बिहेवियर इज सिमिलर अक्रॉस कल्चर्स एंड एग्जांपल्स ऑफ हाउ इट मे डिफर फ्रॉम वन कल्चर टू अनदर. आप आफ्टर स्टडिंग दिस मॉड्यूल दिस चैप्टर आप इस काबिल हो जाएंगे, आपको इतनी नॉलेज आ जाएगी कि यू वुड बी एबल टू डिस्क्राइब हाउ कल्चर टू कल्चर वेरी करता है कंज्यूमर बिहेवियर
एंड यू शुड बी एबल टू डिस्क्राइब सेगमेंटेशन ऑप्शन फॉर कंज्यूमर मार्केट्स एब्रॉड के कैसे हम सेगमेंट कर सकते हैं कंज्यूमर मार्केट्स को आउट ऑफ द कंट्री एंड यू शुड बी एबल टू एक्सप्लेन व्हाई बिजनेस टू बिजनेस मार्केट्स वेरी इन बायर्स नीड्स एंड बिहेवियर फ्रॉम वन कंट्री टू अनदर. अब बी टू बी मार्केट्स के बी टू बी बायर्स जो हैं बिजनेस टू बिजनेस बायर्स हैं वो कैसे फ्रॉम वन कंट्री टू अदर कंट्री वेरी करते हैं ये भी आप डिस्कस करने के काबिल हो जाएंगे. अदर लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स आर यू शुड बी एबल टू लिस्ट द स्पेशल क्वालिटीज ऑफ नेशनल एंड मल्टी नेशनल ग्लोबल बायर्स हाउ दीज बायर्स आर डिफरेंट यू शुड बी एबल टू एक्सप्लेन दोज थिंग्स यू शुड बी एबल टू डिस्क्राइब द फाइव स्क्रीन्स ऑफ फॉरेन फर्म मस्ट पास थ्रू टू विन अ गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्ट कौन सी ऐसी थिंग्स हैं कौन सी ऐसी लिमिटेशंस हैं जो किसी भी कंपनी को रिस्ट्रिक्ट करती हैं कि वो गवर्नमेंट के कॉन्ट्रैक्ट को बाय करने में प्रॉब्लम फेस करें कौन से ऐसे चैलेंजेस हैं जिनको सॉल्व करके गवर्नमेंट के कॉन्ट्रैक्ट्स बाय किए जाते हैं कौन से ऐसी हर्डल्स हैं हम वो भी डिस्कस करेंगे फाइव स्क्रीन्स डिस्कस करेंगे. यू शुड बी एबल टू एक्सप्लेन द रोल ऑफ ब्राइबरी इन इंटरनेशनल कॉन्ट्रैक्ट आप इस काबिल हो जाएंगे आफ्टर दिस लेक्चर इस चैप्टर के पढ़ने के बाद कि आप एक्सप्लेन कर सकें कि रिश्वत का क्या रोल है इंटरनेशनल कॉन्ट्रैक्ट्स में. लेट्स स्टार्ट आवर दिस चैप्टर with the discussion of understanding buyers. जैसा कि आपको पता है कि कल्चर टू कल्चर बहुत सारी चीज़ें डिफर करती हैं जिसमें लैंग्वेज है सोशल नॉर्म्स हैं त्यौहार हैं रहने सहने के तरीके हैं खाने पीने के तरीके हैं लेजर एक्टिविटीज़ और बहुत सारी और चीज़ें इबादत एंड एट्सेट्रा ये कल्चर टू कल्चर वेरी करती हैं बट ऑल बायर्स गो थ्रू some decision making to while buying a certain product वहाँ buyers को कुछ steps होते हैं जो लेने पड़ते हैं किसी भी product को buy करने में but even though the process may be similar from one country to another country the final purchase decision will vary because of differences in cultural environment दो के सारे steps may be same हो but final जो decision है it will be majorly influenced by cultural differences. International buyers एक दूसरे से differ कर सकते हैं in terms of who makes decision कि क्या buy करना है when he makes or she makes decision where to buy how to buy who will buy what to buy and like these when they buy how they buy such kind of factors ये international culture to culture vary करते हैं. To assume that buyers in different countries engage in exactly the same buying process and apply exactly the same decision criteria can be disastrous. अगर ये आप सोच लें कि तमाम दुनिया के buyers एक ही decision criteria follow करते हैं और एक ही तरीके से decision लेते हैं to buy a product or service तो ये एक बहुत बड़ी mistake होगी. इसकी example Procter & Gamble है. जब Procter & Gamble ने diapers अपने introduce कराए global level पे तो उन्होंने एक ही product इंट्रोड्यूस कराई एक ही स्पेसिफिकेशन की एक ही टाइप की डायपर ऑल ओवर द वर्ल्ड लेकिन वो भूल गए कि जापान कस्टमर वेरी करते हैं फ्रॉम वन कल्चर टू अदर कल्चर फ्रॉम वन कंट्री टू अनदर कंट्री और इसका उन्हें बहुत नुकसान हुआ. फॉर एग्जांपल जापान में जब डायपर लॉन्च किए गए तो ये डायपर काफ़ी मोटे थे बट जापान में यू नो दैट के घर बहुत छोटे होते हैं स्मॉल स्पेसेस हैं फॉर स्टोरिंग प्रोडक्ट्स और अदर थिंग्स जो उनके घर में कमोडिटीज़ होती हैं सो उनके लिए चैलेंज था कितने मोटे डायपर्स जो कि पूरा उसका पैक बहुत बड़ा स्पेस कंज्यूम करता था इसको कहाँ पे वो स्टोर करें. सो प्रॉक्टर एंड गैमल आफ्टर सम लॉसेस फाउंड के दे नीड थिन डायपर्स उन्हें पतले डायपर्स चाहिए जो कि हमें वहाँ पे लॉन्च करने होंगे. सो हर कॉन्टेक्स्ट में कंट्री में कल्चर में ये बहुत इम्पोर्टेंट है कि आप पोटेंशियल बायर्स जो हैं जो कि आपका मुस्तकबिल में बाय करेगा प्रोडक्ट एंड द प्रोसेस दे यूज टू सेलेक्ट वन प्रोडक्ट अवर अनदर को उसको अंडरस्टैंड करें. मोस्ट मार्केटिंग प्रोग्राम जो हम डिज़ाइन करते हैं वो होते इसीलिए कि हमारा प्रोडक्ट हमारा बायर सेलेक्ट करें एज़ कम्पेयर टू अदर ब्रांड्स. दिस इज़ वाई वी ट्राई टू इन्फ्लुएंस द अवर बायर्स चॉइस फॉर अवर प्रोडक्ट ऑन अवर कंपेटिटर्स प्रोडक्ट और ये सिमिलर है फॉर कंज्यूमर मार्केट्स बिजनेस मार्केट्स एंड गवर्नमेंट. The marketer must be able to identify who the buyers are and how they make a purchase decision. आपकी success का राज ये होगा कि आप
ये जान लें कि हमारा बायर कौन है और वो कैसे डिसाइड करता है. फॉर एग्जांपल कल्चर टू कल्चर कौन है डिसाइडर अबाउट बाइंग प्रोडक्ट्स, ये भी डिफर करता है. लाइक इन जापान अ कंपनी परचेजेज अ कंप्यूटर सिस्टम विच वेयर एम्प्लॉयज आर इन्वॉल्व. कंप्यूटर बाय करते हुए एम्प्लॉयज़ की इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़रूरी है. एंड इटली आप जो हस्बैंड है वो यूजली इन्वॉल्व होता है इन बाइंग थिंग्स फॉर जो कि घर में उन्होंने यूज़ किया है. एंड सिमिलरली एक यंग मैन इन जर्मनी डिसाइड करता है जब ओपन बैंक अकाउंट, तो वो किस तरह की इंफॉर्मेशन सेलेक्ट करता है, किस तरह की इंफॉर्मेशन सर्च करता है, वो बहुत डिफरेंट है एज़ कम्पेयर टू अ पर्सन जो यंग पर्सन है इन पाकिस्तान जब बैंक अकाउंट ओपन करवाने जाता है. सो कंज्यूमर मार्केट्स को अंडरस्टैंड करने के लिए आपको ये सारे वेरिएबल, सारे फैक्टर्स को अंडरस्टैंड करना है, उसको कंसिडर करना है. अब कंज्यूमर मार्केट्स कौन सी हैं? कंज्यूमर मार्केट्स उन लोगों पे कंसिस्टेड होती हैं जैसे कि हम हैं, जो पर्सनल कंजम्पशन के लिए प्रोडक्ट बाय करते हैं. सो कंज्यूमर मार्केट्स वो हैं जो कि अपनी कंजम्पशन के लिए, अपने यूज़ के लिए प्रोडक्ट्स बाय करती हैं. और ये एक बड़ा अजीब सा फिनोमेना ग्लोबली देखा जा रहा है कि कंज्यूमर मार्केट्स कन्वर्ज हो रही हैं. दुनिया के तमाम कंज्यूमर की नीड्स एक सी होती जा रही हैं, और जो कंजम्पशन के लिए प्रोडक्ट्स या सर्विस बाय करते हैं वो भी मोस्टली सिमिलर होती जा रही हैं. ऑल पीपल जो हैं उन्हें खाना होता है, उन्हें पीना होता है, उन्हें शेल्टर रिक्वायर्ड है. तो तकरीबन दुनिया के तमाम कंज्यूमर की नीड्स सेम होती हैं. जब वो अपनी बेसिक नीड्स को सेटिस्फाई कर लेते हैं तो उनका दिल होता है कि वो ऐसी प्रोडक्ट्स बाय करें जिससे लोगों को ये मैसेज पहुंचे कि हम खुशहाल हैं, और ऐसी प्रोडक्ट्स बाय करें जिससे उनका सेल्फ इमेज, सेल्फ एस्टीम इन्हांस हो. इसके लिए वो क्या करते हैं, वो लग्जरी प्रोडक्ट्स बाय करते हैं, लग्जरी गुड्स बाय करते हैं, और ताकि दूसरों को ये मैसेज पहुंचे कि हम खाते पीते घराने से तल्लक रखते हैं. अगर आपने कंज्यूमर मार्केट्स को अंडरस्टैंड करना है तो तीन फैक्टर्स को, थ्री थिंग्स को आपको डीपली स्टडी करना होगा. वन थिंग जो कि स्क्रीन पे आपको नज़र आ रही है इज़ द कंज्यूमर्स एबिलिटी टू बाय, इसको आपने स्टैंड करना है, इसको एग्जामिन करना है. सेकेंड थिंग इज़ कंज्यूमर नीड्स, एंड थर्ड थिंग इज़ कंज्यूमर बिहेवियर. हम वन बाय वन इन तीनों को डिस्कस करते हैं इन डिटेल में. सो कंज्यूमर्स एबिलिटी टू बाय इज़ वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया जिसको आप किसी भी कंज्यूमर मार्केट को आपने डिस्कस करना है, अंडरस्टैंड करना है, तो आपको ये देखना होगा. कंज्यूमर एबिलिटी टू बाय क्या है? टू परचेज अ प्रोडक्ट कंज्यूमर मस्ट हैव द एबिलिटी टू बाय. आपके पास अगर इतनी ताकत नहीं है कि आप खरीद सकें किसी प्रोडक्ट को तो बहुत प्रॉब्लम होगा. हम अगर कोई प्रोडक्ट लॉन्च करने जा रहे हैं, कोई यूएसपी लॉन्च करने जा रहे हैं, कोई कैमरा लॉन्च करने जा रहे हैं, या कोई कंप्यूटर लैपटॉप लॉन्च करने जा रहे हैं किसी भी कंट्री में, किसी भी फॉरेन मार्केट में, तो सबसे पहले हमें जो चीज़ देखनी है वो ये है कि क्या ये लोग या क्या ये कंज्यूमर इस इतनी में परचेजिंग पावर है कि ये बाय कर सकते हैं प्रोडक्ट या नहीं. अगर उन लोगों में इतनी नहीं है परचेजिंग पावर, उनमें इतनी कब ताकत नहीं है कि वो बाय कर सकें प्रोडक्ट, तो वहाँ पे प्रोडक्ट लॉन्च करना इज़ लॉस ऑफ योर इन्वेस्टमेंट. सो एबिलिटी टू बाय अ प्रोडक्ट इज़ अफेक्टेड बाय अमाउंट ऑफ वेल्थ अ कंट्री प्रोजेस. जितना किसी कंट्री के पास दौलत होती है, ये एबिलिटी टू बाय अ प्रोडक्ट उससे अफेक्ट होती है. अगर पाकिस्तान के पास दौलत कम है, पाकिस्तान के फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स कम है, इसीलिए आप देखें तो पाकिस्तान में लोगों के पास लग्जरी आइटम्स बहुत कम है. यहाँ पे आपको मेजॉरिटी ऑफ पीपल के पास बड़े ब्रांड्स नहीं नज़र आएंगे. रोलेक्स की घड़ियाँ, टैग हवेर की घड़ियाँ, या मर्सिडीज बेंज के लेटेस्ट मॉडल, या फरारी या बुगाटी, इस तरह की एक्सपेंसिव गाड़ियाँ, लुई विटॉन और गुची के बैग्स, ये चीज़ें आपको बहुत कम नज़र आएंगी. यहाँ पे लोग परफ्यूम, शनैल जैसे ब्रांड्स, या डॉयर, क्रिश्चियन डॉयर जैसे ब्रांड नहीं यूज़ करते, क्योंकि यहाँ पे लोगों के पास वेल्थ इतनी नहीं है. लोगों के पास वेल्थ ना होने की एक वजह कि हमारा मुल्क पाकिस्तान एक गरीब कंट्री है, इसमें इतने वेल्थी कंट्री नहीं है. अब कंट्रीज़ के पास कहाँ से दौलत आती है, ये हमने काफ़ी बार डिस्कस किया अपने इस मॉड्यूल में. हम बार बार डिस्कस करते रहते हैं कि कंट्री के पास दौलत उसके
फॉरेन एक्सचेंज की वजह से आती है, या उसके पास गोल्ड कितना है, उसकी एक्सपोर्ट्स कितनी हैं, कितना वो सेल कर रहा है, और उसके पास फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कितनी है, कितना पैसा उसके पास आ रहा है, उसका बैलेंस ऑफ पेमेंट डेफिसिट में नहीं होना चाहिए। अगर डेफिसिट में है तो कंपनी के पास दौलत, इसका मतलब है, कम होती जा रही है। द इनफ्लोज ऑफ मनी जो है वो ज़्यादा होना चाहिए, ये डिटरमिन करेगा कंट्री की वेल्थ को। एक और जो क्राइटेरिया है, जो किसी कंट्री की एबिलिटी टू बाय, उसके कंज्यूमर की एबिलिटी टू बाय को एक्सेस कर सकता है, इज ग्रॉस नेशनल इनकम, GNI। ग्रॉस नेशनल इनकम क्या है? इट रिफ्लेक्ट्स द जनरेशन ऑफ वेल्थ इन अ कंट्री, विच इज़ एन इंडिकेटर ऑफ मार्केट साइज, कि कितनी वेल्थ जनरेट हो रही है किसी कंट्री में। जितना ग्रॉस नेशनल इनकम ज़्यादा होगा, एबिलिटी टू बाय या परचेजिंग पावर उस कंट्री की ज़्यादा होगी। एक और इंडिकेटर जो है एबिलिटी टू बाय को जो एग्जामिन करने के लिए हम यूज़ करते हैं, दैट इज़ पर कैपिटा इनकम। पर कैपिटा इनकम जो कि पर्सनल, किसी पर्सन की डॉलर में इनकम एक साल में होती है, वो इसको मेयर करता है। अब पर कैपिटा इनकम कुछ कंट्रीज़ की बहुत ज़्यादा है, जैसे कि जापान की पर कैपिटा इनकम 2000 में 34,000 डॉलर थी, यूएसए की पर कैपिटा इनकम 34,260 डॉलर थी। लेकिन एज़ कम्पेयर टू दीज कंट्रीज़, अगर आप देखें कीनिया की इनकम, दैट वाज 360 डॉलर, 360 डॉलर थी। अब जो कंट्री हैं जिनकी पर कैपिटा इनकम ज़्यादा है, उनकी परचेजिंग पावर ज़्यादा है, उनके लोग खुशहाल होंगे, वो बहुत सारी प्रोडक्ट्स बाय कर सकते हैं। अब कंट्रीज जो इथोपिया जैसे कंट्री जिनकी पर कैपिटा इनकम ईयर 2000 में 200 डॉलर थी या 100 डॉलर थी, उनके पास अगर आप देखें तो बहुत सारी अपनी ज़रूरियात की भी चीज़ें नहीं होंगी, खाने पीने की चीज़ें, उनके घर, उनकी रिहाइश की जगह, उनकी जो डे टू डे एक्टिविटीज़ के लिए यूज़ होती हैं थिंग्स, वो भी इतनी नहीं है उनके पास, या आप ऑब्जर्व करेंगे नहीं होंगी। इट इज़ इम्पोर्टेंट टू नोट दैट के पर कैपिटा इनकम स्टैटिस्टिक्स, इनमें कुछ फ्लॉज भी हैं, इनहेरेंटली कुछ फ्लॉज भी हैं। ये इन फ्लॉज की वजह से आप अंडरमाइन कर सकते हैं अब किसी भी मार्केट की एबिलिटी टू परचेज प्रोडक्ट। आईएमएफ ने ये सजेस्ट किया कि कन्वर्टिंग इनकम इनकम डिनोमिनेटेड इन लोकल करेंसीज इनटू डॉलर्स एट मार्केट रेट्स कैन अंडर एस्टिमेट द ट्रू परचेजिंग पावर ऑफ कंज्यूमर इन पुअर कंट्रीज रिलेटिव टू दोज इन रिच कंट्रीज, और इसलिए उन्होंने सजेस्ट किया कि परचेजिंग पावर पैरिटी को यूज़ किया जाए, डॉलर के ऊपर नहीं, उस कंट्री की अपनी एक्सचेंज को यूज़ करते हुए आप मेयर करें उसकी पर कैपिटा इनकम, देन फाइंड आउट कि क्या उनके पास एबिलिटी टू बाय प्रोडक्ट्स है या नहीं। डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ इज आल्सो हैज़ एन इम्प्लीकेशन फॉर मार्केट पोटेंशियल। जिन कंट्रीज़ में डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ या दौलत की तकसीम चंद हाथों में है, चंद लोगों के हाथों में है, वहाँ पर आप देखेंगे कि एबिलिटी टू बाय नहीं होती, ज़्यादातर आवाम खरीद नहीं सकती चीज़ें, क्योंकि चंद ही लोगों के पास दौलत जमा होती है, या ज़्यादातर बिजनेसमैन होते हैं। जिस तरह पाकिस्तान में देखें तो बड़े 10 खानदानों के पास पाकिस्तान की सारी दौलत है, उनमें जरदारी खानदान जो कि भुट्टो खानदान भी आप अगर इसे कहना चाहे तो कह सकते हैं, उसके अलावा नवाज शरीफ लोगों की फैमिली है, सैगल ग्रुप है, मलक रियाज ग्रुप है, उसके साथ साथ कुछ और ग्रुप जैसे कि मियाँ मंशा वगैरह, ये एमसीबी का जो ओनर है, इसको आप ऑब्जर्व कर सकते हैं। सो ओनली फ्यू पार्टीज आर हेयर हु आर एक्यूमुलेटिंग वेल्थ, और जिनके पास ज़्यादा वेल्थ जमा हो सकी है। अब डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम कम होने का क्या नुकसान होता है, कि ओनली फ्यू पीपल आर रिच इन द कंट्री एंड मेजॉरिटी ऑफ द पीपल आर पुअर, एंड मिडिल क्लास भी बहुत थोड़ी होती है। अब रिच पीपल दे कैन अफोर्ड टू बाय सेवरल प्रोडक्ट्स जो कि पुअर पीपल बाय नहीं कर सकते। सो इनकम डिस्ट्रीब्यूशन अक्रॉस द पॉपुलेशन ऑफ अ कंट्री कैन डिस्टॉर्ट मार्केट पोटेंशियल इन दैट कंट्री। सो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि आप ये देखें कि उस कंट्री की इनकम डिस्ट्रीब्यूशन क्या है। और गवर्नमेंट टैक्स पॉलिसीज भी वेरी इंपॉर्टेंट है कि वो आप देखें गवर्नमेंट की टैक्स पॉलिसीज क्या है, गवर्नमेंट कितना टैक्स लगा रही है। अगर
इनकम डिस्ट्रीब्यूशन को आपने इवन रखना है तो गवर्नमेंट को चाहिए कि वो टैक्सेस लगाए जो कि वेल्थी पीपल पे ज़्यादा टैक्स हो और जो पुअर पीपल पे उन पे कम टैक्स हो, सो दैट कि वेल्दी पीपल से ज़्यादा पैसा जनरेट किया जाएगा, गवर्नमेंट के पास आएगा और वो पैसा स्पेंड होगा, वो मनी स्पेंड होगा ऑन द पीपल हु आर पुअर। वेल्थ कंसंट्रेशन अगर आप देखें जाए, यहाँ पे दो एग्जांपल्स दी हुई हैं। बेल्जियम के पास 20% ऑफ इनकम उन 10 टॉप 10% ऑफ द पॉपुलेशन के पास है, एंड बट कोलंबिया में टॉप 10% ऑफ द पीपल हैज 46% ऑफ द इनकम ऑफ द कंट्री विच इज नॉट वेरी गुड। सो इन कंट्रीज में जैसे कि कोलंबिया में है, ओनली फ्यू पीपल विल बी एबल टू बाय प्रोडक्ट। एक और जो इम्पॉर्टेंट थिंग है विच फॉरन कंपनीज मस्ट टेक इन टू अकाउंट वाइल मूविंग इन टू एनी कंट्री इज द हिडन इकॉनमी। सरप्राइजिंगली जो लोअर इनकम सेगमेंट पॉपुलेशन के होते हैं वो अट्रैक्टिव मार्केट होते हैं फॉर कंज्यूमर गुड्स प्रोडक्ट्स। इन मैनी डेवलपिंग कंट्रीज द बाइंग पावर ऑफ पुअर में बी अंडर रिप्रेजेंटेड इन ऑफिशियल स्टेटिस्टिक्स के लोग ये समझते हैं कि ये खरीद नहीं सकते। मच ऑफ द इनकम अर्न बाय द पुअर जो कि वो रिपोर्ट ही नहीं होती, उसको हम इनफॉर्मल सेक्टर ऑफ इकॉनमी कहते हैं क्योंकि ये रिपोर्टेड नहीं होती, इनकम नॉट रिपोर्टेड टू अथॉरिटीज होती है। सो उस कंट्री में अकॉर्डिंग टू स्टेटिस्टिक्स तो वो पुअर पीपल होते हैं, बट इन एक्चुअल वो पुअर लोग नहीं होते, उनके पास वेल्थ काफ़ी ज़्यादा होती है जो एक्युमुलेटेड होती है। पेरू में फॉर एग्जांपल इनफॉर्मल सेक्टर जो के है वो 42% कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड है, देन 45% ट्रांसपोर्टेशन एंड 16% मैन्युफैक्चरिंग से रिलेटेड है, शोबे के साथ उनका तल्लुक होता है। एनी इंक्रीज इन देयर डिस्पोजेबल इनकम इज स्पेंड नॉट ऑन रिलोकेटिंग बट ऑन परचेजिंग मोर अप स्केल कंज्यूमर गुड्स। फॉर एग्जांपल मदर इन जो के खवातीन हैं, माएँ हैं कलकत्ता में, इंडिया में, दे ऑफन बाय द मोस्ट एक्सपेंसिव ब्रांड ऑफ मिल्क फॉर देयर चिल्ड्रन। ये रिपोर्ट तो नहीं करते इनकम के हमारी इनकम इंक्रीज हुई है, बट व्हाट दे स्टार्ट डूइंग इज दे स्टार्ट बाइंग अप स्केल गुड्स, हाई क्वालिटी गुड्स जो के एक्सपेंसिव होते हैं। सो अपनी उनकी कंडीशन इम्प्रूव होती है, वाई? बिकॉज उनके पास पैसा ज़्यादा जनरेट होता है, बट ये पैसा रिपोर्ट नहीं किया जाता किसी भी गवर्नमेंट की अथॉरिटी को। अनदर थिंग जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट एंड जो कि हमें अंडरस्टैंड करने में हेल्प देगी कि कैसे लोग बाय करते हैं प्रोडक्ट, इज कंज्यूमर नीड्स। अब मनी स्पेंट जो कि हम यूजली करते हैं वो ह्यूमन नीड्स को सेटिस्फाई करने के लिए करते हैं, हमारी बहुत सारी नीड्स होती हैं। मास्लो जो कि एक साइकोलॉजिस्ट था, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट, इसने काफ़ी अरसा पहले, आज से तकरीबन 30-40 साल पहले, अपनी एक थ्योरी प्रेजेंट की जिसको मास्लो हायरार्की ऑफ नीड के नाम से जाना जाता है। इसकी थ्योरी के अकॉर्डिंगली सबसे इम्पोर्टेंट जो नीड्स होती हैं, सबसे बेसिक जो नीड्स होती हैं वो आपकी बायोजेनिक नीड्स होती हैं, फिजियोलॉजिकल नीड्स होती हैं, जिनके बगैर आपकी ज़िंदगी पॉसिबल नहीं होती। ये कौन सी नीड्स होती हैं? इन नीड्स में आपका पानी, फूड, शेल्टर, रहने की जगह और आपकी जनरेशन को आगे बढ़ाने की नीड होती है, जिसको आप मेक श्योर करते हैं आपकी आगे औलाद होती रहे। सो ये आपकी बेसिक नीड्स होती हैं अकॉर्डिंग टू मास्लो। मास्लो ने कहा था कि आपकी जब तक ये नीड सेटिस्फाई नहीं होगी आपकी टेंशन क्रिएटेड रहेगी, आप टेंस रहेंगे और आप आगे वाले लेवल्स की नीड को सेटिस्फाई करने का नहीं सोचेंगे। फॉर एग्जांपल अगर कोई भूखा है तो वो गाड़ी लेना नहीं चाहेगा, फॉर एग्जांपल अगर कोई भूखा है तो वो सेल्फ एक्चुअलाइजेशन की तरफ नहीं जाएगा, वो सिर्फ और सिर्फ अपने खाने पीने का ही सोचेगा। सो मास्लो ने कहा कि अगर आपको ऊपर की लेवल की नीड्स को फिल करना है तो सबसे पहले आपके लिए ज़रूरी है कि आप नीचे लेवल की नीड्स को फिल करें, बेसिक नीड्स को फिल करें। उसने सजेस्ट किया कि जब आपकी फिजियोलॉजिकल नीड्स फिल हो जाएंगी तो नेक्स्ट लेवल की नीड्स आपकी ओरिजिनेट होंगी, जिसको हम सेफ्टी या सिक्योरिटी नीड्स कहते हैं। सेफ्टी या सिक्योरिटी नीड्स ये है कि आप चाहेंगे कि आप सेफ हों, सिक्योर हों, आपका फ्यूचर सेफ हो, आपको फिजिकली थ्रेट ना हो। आप उसके लिए, फ्यूचर को सिक्योर करने के लिए आप एजुकेशन लेते हैं,
आप नॉलेज लेते हैं, और अगर आपने किसी एनवायरमेंटल थ्रेट से बचना है तो आप सिक्योरिटी गार्ड रख सकते हैं, या आप ऐसी गाड़ी बाय कर सकते हैं जिससे आप बुलेट प्रूफ हो, या आप एक्सीडेंट से प्रूफ की गाड़ी ले सकते हैं। ये सेफ्टी और सिक्योरिटी नीड्स आपकी जानी माली नुकसान को बचाने के लिए आप की ये ओरिजिनेट होती हैं। देन आपकी नेक्स्ट नीड जो कि आप सेफ्टी सिक्योरिटी नीड को सेटिस्फाई कर लेंगे तो वो ओरिजिनेट होती है, दैट इज कॉल्ड सोशल नीड, नीड फॉर फ्रेंडशिप एंड नीड फॉर लव। आप नेक्स्ट आप कोशिश करेंगे कि आपके इर्द गिर्द कुछ लोग हों, आपके दोस्त हों, आपके फ्रेंड्स हों, आपकी चाहने वाले हों। सो आप इसके लिए क्या करते हैं, आप वो प्रोडक्ट्स बाय करना स्टार्ट कर देते हैं जो कि ऐसे लोगों की तलाश में आपको हेल्प करे। फॉर एग्जाम्पल, आप अगर चाहते हैं कि आपके दोस्त हों तो आप वो क्रीम बाय करेंगे, या क्रीम बाय करेंगे जो आपको फेयरनेस लेकर आए, आपका रंग गोरा करे ताकि आपको लोग पसंद करें। देन आप वो वाली टूथपेस्ट बाय करते हैं जिससे कि आपके दांतों में खराबी ना हो, आपके दांत चमकदार सफ़ेद हों और आपकी बैड ब्रेथ भी कंट्रोल हो। देन आप वो वाली आइसक्रीम्स बाय करते हैं जिससे लोगों में आपकी चाहत बढ़े। आपने देखा होगा वाल्स के बहुत सारे ब्रांड्स नीड फॉर लव को टारगेट करते हुए सेल करते हैं। सिमिलरली कोक भी नीड फॉर लव और फ्रेंडशिप को टारगेट करती हुई अपनी प्रोडक्ट को सेल करती हुई आपको नजर आती है। जब आपकी थर्ड लेवल की सोशल नीड्स फुलफिल होती हैं तो फोर्थ लेवल की नीड ओरिजिनेट होती हैं जिनको हम ईगो या एस्टीम नीड कहते हैं। उसके बाद आपकी इस नीड पे आपकी कोशिश होती है आपके वो प्रोडक्ट्स बाय करें, वो सर्विसेज बाय करें जो आपकी ईगो को सेटिस्फाई करें, जो आपकी सेल्फ एस्टीम को सेटिस्फाई करें, जो आपके सेल्फ इमेज को इम्प्रूव करें। आप यकीनन लोगों को दिखाना चाहते होंगे कि मैं एक रिच पर्सन हूँ, मैं हाई क्लास से बिलोंग करता हूँ, मैं अपर क्लास से बिलोंग करता हूँ, मैं एलिट क्लास से बिलोंग करता हूँ। तो उसके लिए आप क्या बाय करते हैं, आप महंगी प्रोडक्ट्स बाय करते हैं, जैसे कि महंगी रिस्ट वॉच, रोलेक्स की रिस्ट वॉच, टैग हुएर की रिस्ट वॉच, ब्रेटलिंग की रिस्ट वॉच, कार्टिये की रिस्ट वॉच आप बाय करेंगे। आप लग्जरी सूट बाय करते हैं, अरमानी के सूट, आप जॉर्जो अरमानी की ट्राउजर्स और इस तरह की चीज़ें आप बाय करते हैं। देन आप बहुत सारे महंगे जूते बाय करेंगे जैसे कि लुई विटोन के जूते हैं और नाइकी के स्पोर्ट्स शूज़ वगैरह आप अपनी स्टीम को इम्प्रूव करने के लिए बाय करेंगे। देन आप गाड़ियां बाय करते हैं जैसे कि मर्सिडीज़ बेंज है, रोल्स रॉयस है, या बेंटले है, इस तरह की गाड़ियां आप बाय करते हैं ताकि लोगों को आप ये मैसेज दे सकें कि यू आर वेरी रिच पर्सन। उसके बाद आपकी जो सेल्फ इमेज, सेल्फ एस्टीम की नीड को सेटिस्फाई करने के बाद जो नीड ओरिजिनेट होती है उसको हम कहते हैं सेल्फ एक्चुअलाइजेशन नीड। ये नीड होती है कि यू अचीव व्हाट यू वांट टू अचीव, यू बी व्हाट यू वांट टू बी, आप अपने पोटेंशियल को अचीव कर लेते हैं, जो आप बनना चाहते हैं वो बन जाते हैं। नाइकी में, नाइकी के बहुत सारे ब्रांड्स इस पोटेंशियल को, नीड फॉर सेल्फ एक्चुअलाइजेशन को टारगेट करते हुए दिखाई देते हैं। ऑल्दो कि ये पॉसिबल है कि हम जनरलाइज कर सकें अबाउट द ऑर्डर ऑफ कंज्यूमर परचेजेस ऑन द बेसिस ऑफ मास्लो हायरार्की ऑफ नीड, बट देर इज सम डिबेट अबाउट इट्स क्रॉस कल्चरल एप्लीकेबिलिटी, कि कल्चर टू कल्चर इसकी एप्लीकेबिलिटी में थोड़ा सा प्रॉब्लम है। ये यूजली अमेरिकन कल्चर से रिलेटेड थी क्योंकि अमेरिका में ये प्रेजेंट की गई थी, वहाँ की ये प्रोडक्शन है, ये मास्लो हायरार्की ऑफ नीड, तो यूजली ये अमेरिका के कल्चर को रिफ्लेक्ट करती है। लेकिन अगर आप देखें बहुत सारे कल्चर में लोग सेल्फ एक्चुअलाइजेशन को अचीव कर लेते हैं, मे बी उनकी बेसिक नीड्स जो कि फिजियोलॉजिकल नीड्स वो भी इतने कम्प्लीटली फुलफिल ना हुई हो। आपने देखा होगा तबलीगी जमात वाले सेल्फ एक्चुअलाइजेशन को अचीव कर सकते हैं, कर चुके होते हैं, अल्लाह ताला के साथ राबता अपना बना चुके होते हैं, अल्लाह ताला की खुशनुदी को हासिल कर चुके होते हैं, लेकिन बहुत सारे लोग उसमें अभी भी सेफ्टी सिक्योरिटी की नीड पे होते हैं, या स्टीम की नीड को फिल कर रहे होते हैं, या बहुत सारे लोगों के पास जॉब नहीं होती, सो उनके पास अपना घर नहीं होता, तो बेसिक नीड्स भी उनकी फुलफिल नहीं होती, लेकिन वो सेल्फ एक्चुअलाइजेशन को अचीव
कर चुके थे। हिंदू कल्चर भी देखें तो वो एम्फेसाइज करता है सेल्फ एक्चुअलाइजेशन को बिफोर मटेरियलिज्म को। इन डेवलपिंग कंट्रीज बहुत सारे लोग अपने खाने पीने में कमी करके वहाँ से पैसा सेव करके रेफ्रिजरेटर्स और कार्स और इस तरह की चीज़ें बाय करते हैं जस्ट टू टेल पीपल के दे बिलोंग टू अ गुड क्लास ऑफ सोसाइटी। लेकिन अगर आप गौर करें तो उनकी बेसिक नीड्स भी अभी पूरी नहीं हुई होती। अब जापान में भी इसी तरह की चीज़ है कि दे पे मोर अटेंशन टू देयर स्पिरिचुअल नीड्स और देयर नीड फॉर फ्रेंडशिप एंड अदर थिंग्स सो एज कम्पेयर टू देयर बायोजेनिक नीड्स। थर्ड थिंग विच मस्ट बी डिस्कस्ड इज कंज्यूमर बिहेवियर, हाउ कंज्यूमर बिहेव। देयर एबिलिटी टू बाय इज इन्फ्लुएंस्ड बाय वैरायटी ऑफ फैक्टर्स जो कंज्यूमर के होते हैं। उसमें एक तो एबिलिटी ऑफ परचेजिंग है, हम वो देख चुके हैं, एबिलिटी टू परचेज अ थिंग देख चुके हैं। बहुत सारे इसमें थिंग्स क्वांटिफाइबल हैं या आइडेंटिफाइबल हैं, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसे हैं जिनको आप ऑब्जर्व नहीं कर सकते, लाइक द बेसिक मोटिवेशन, लाइक द लर्निंग जो कंज्यूमर ने लर्न किया, लाइक द परसेप्शन, लाइक द एटीट्यूड, इन्वॉल्वमेंट ऑफ द कंज्यूमर एंड सर्टन अदर थिंग्स। वो फाइंड आउट करना इतना इजी नहीं है। अब कंज्यूमर की पर्सनालिटी करेक्टरिस्टिक्स भी अफेक्ट करती हैं जो वो प्रोडक्ट्स बाय कर रहे होते हैं। कंज्यूमर बायर बिहेवियर कल्चर टू कल्चर वेरी करता है, ये एक कांस्टेंट थिंग नहीं होती। एक कल्चर में जो चीज़ें कुछ लोग लाइक करते हैं, जैसे कि वो डिसीजन लेते हैं कुछ प्रोडक्ट्स को बाय करने के लिए, वो किसी और कल्चर में वो डिफरेंट होती हैं। सो कंज्यूमर बायर बिहेवियर यूनिफॉर्म नहीं होता अमंग ऑल ह्यूमंस। बायर बिहेवियर कहाँ से आता है? इट इज लर्नड प्राइमली फ्रॉम कल्चर एंड सो इट डिफर्स फ्रॉम वन कल्चर टू अदर कल्चर। अगर आप देखें तो कल्चर कंसिस्ट ऑफ वाइडली शेयर्ड नॉर्म्स जो कि आपकी होती हैं, क्या अच्छा किसी काम को अच्छा करने का क्या तरीका है और क्या बुरा कंसिडर किया जाता है, और ये लार्ज ग्रुप ऑफ पीपल फॉलो करते हैं किसी भी कल्चर में। दीज नॉर्म्स कैन डायरेक्टली अफेक्ट प्रोडक्ट यूजेज, जो आप बाय करते हैं, जो यूज़ करते हैं या जैसे कि आप डिस्पोज करते हैं, ये उसको अफेक्ट कर सकता है और अफेक्ट करता है। फॉर एग्जाम्पल, इट मे प्रूव डिफिकल्ट टू सेल इंश्योरेंस इन मुस्लिम कंट्रीज। मुस्लिम कंट्रीज में इंश्योरेंस को सेल करना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होगा, क्योंकि हम बिलीव करते हैं कि अल्लाह ताला हमारा हामी व नासिर है, हम अपने फ्यूचर को प्रोटेक्ट करवाते हैं अल्लाह से। दूसरा, इंटरेस्ट वाली चीज़ें, प्रोडक्ट्स जो हैं, वो भी सेल करना मुस्लिम कंट्री में एक बहुत चैलेंजिंग है। अब रीज़न क्या है मुस्लिम कंट्री का कल्चर? लेकिन यही चीज़ें जापान में, जर्मनी में और USA में सेल करना बहुत ईजी है। सो कंपनीज को देखना है कि किसी भी कल्चर का क्या इम्पेक्ट है उसकी परचेजिंग, कस्टमर की परचेजिंग पे। सिमिलरली, ब्राज़ील में ख़वातीन का ये बिलीफ होता है कि दे कैन बी द बेटर कुक ऑफ एनीथिंग। वो अपने बच्चों की हिफाजत करने के लिए खुद खाना बनाती हैं। सो बहुत सारी जो कंज्यूमर पैकेज गुड की कंपनीज थी जो रेडीमेड फूड को सेल कर रही थी किसी इन कंट्रीज में, उन्हें इन कंट्रीज में एंट्री करने में बहुत सारी प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ा। एंड एक और इम्पोर्टेंट थिंग्स जो है कि कौन डिसीजन लेता है प्रोडक्ट बाय करने का फैमिली में, वो हस्बैंड टू वाइफ, कंट्री टू कंट्री वेरी करता है। मोर जॉइंट हस्बैंड वाइफ डिसीजंस इन द US देन इन वेनेजुएला। अब देखें तो US में खावंद और उसकी वाइफ, दे जॉइंटली डिसाइड अबाउट व्हाट दे वांट टू बाय एंड व्हाट दे विल बाय, बट वेनेजुएला में ऐसा नहीं है। वेनेजुएला में जो मेजॉरिटी ऑफ द डिसीजंस हैं वो हस्बैंड ही लेता है एज कम्पेयर टू वाइफ। एक और एग्जाम्पल जो कि बहुत अच्छी एग्जाम्पल है, जो कि एक्सप्लेन कर सकती है सिमिलरिटी एंड डिफरेंसेस इन बायर बिहेवियर अक्रॉस कल्चर, इज कंज्यूमर एटीट्यूड टुवर्ड्स कल्चर। के कंज्यूमर का एटीट्यूड टुवर्ड्स कलर्स क्या है? वर्ल्ड फेवरेट कलर दुनिया में जो सबसे ज़्यादा माना जाता है, जो तमाम कल्चर्स में है, वो ब्लू कंसिडर किया जाता है, वो तमाम कल्चर में इज़ कॉमन थिंग। बट सेकेंड फेवरेट कलर इन एवरी कंट्री एंड जो था उसमें थोड़ा सा डिफरेंस आ गया, उसमें पर्पल एक्सपेंसिव कंसिडर किया जाता है जापान में, चाइना, साउथ कोरिया, बट कंट्री जो USA है वहाँ पे पर्पल इज़ सिंपल ऑफ चीपनेस या चीप प्रोडक्ट का ये सिंबल है।
देर इज नो डिफरेंस इन लाइकिंग ऑफ ब्लैक ग्रीन रेड और वाइट कलर इन कल्चर्स, तमाम कल्चर उसे लाइक करते हैं और प्रेफर करते हैं, बट ब्राउन गोल्ड ऑरेंज पर्पल एंड येलो ये इनके प्रेफरेंस में थोड़ा सा डिफरेंस है. ब्लैक एंड रेड जो है चाइनीज कल्चर में हैप्पीनेस को रिप्रेजेंट करता है, लेकिन अगर आप देखें इंडिया में हिंदू जो है कलर जो ऑरेंज है उसको सैक्रेड समझते हैं, उनके जो मजहबी त्यौहार हैं उनमें ज़्यादातर ऑरेंज कलर ही पहना जाता है. चाइना और साउथ कोरिया की जैसे कि पहले एग्जांपल दी गई है कि पर्पल को एक्सपेंसिव कंसिडर करते हैं और यूएसए में उसे चीप कंसिडर किया जाता है. अब अगर चाइना, जापान और साउथ कोरिया में आपने एक्सपेंसिव प्रोडक्ट सेल करनी है, एक्सपेंसिव घड़ियाँ, एक्सपेंसिव कपड़े, एक्सपेंसिव जूते, एक्सपेंसिव पर्सनल ग्रूमिंग आइटम्स सेल करनी है, तो वो उसकी पैकेजिंग पर्पल कलर की होनी चाहिए. इससे ये है कि इमेज जाएगा कि ये एक्सपेंसिव थिंग है. लेकिन अगर यूएसए में सेल करने जा रहे हैं तो पर्पल कलर की पैकेजिंग में नहीं होना चाहिए, यूजली ब्लैक कलर में होना चाहिए, बिकॉज ब्लैक कलर इज कंसिडर्ड सिंबल ऑफ सोफिस्टिकेशन, सिंबल ऑफ अपर क्लास. अब कल्चर टू कल्चर कलर के मीनिंग्स बहुत वेरी करते हैं. अगर आप गौर करें तो वाइट कलर वेस्टर्न कंट्रीज में शादी के मौके पे पहना जाता है, जो ब्राइड है स्पेशली ग्रूम जो है या ब्राइड स्पेशली वाइट कलर के कपड़े पहनती है. बट इंडिया में अगर आप देखें तो वाइट कलर जो मातम के मौके पर कोई फ्यूनरल हो तो वहाँ पे पहना जाता है. सो बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप कोई भी कंपनी किसी भी कंट्री में एंटर होने से पहले इन थिंग्स का मीनिंग फाइंड आउट कर ले कि क्या मीनिंग है, इन कलर्स का क्या मीनिंग है और दूसरे सिंबल्स का क्या मीनिंग है. इंटरनेशनल मार्केटियर्स शुड बी अवेयर दैट वेरिएशन इन फैमिली परचेजिंग रोल्स एग्जिस्ट इन फॉरेन मार्केट एज अ रिजल्ट ऑफ सोशल एंड कल्चरल डिफरेंसेस. मार्केटिंग स्ट्रेटजी में नीड टू चेंज टू टेक इन टू अकाउंट द रिस्पेक्टिव रोल ऑफ फैमिली मेम्बर्स इन दीज कंट्रीज. अगर आप पाकिस्तान में सेल करने जा रहे हैं FMCG गुड्स तो बेटर है कि आप मदर्स को टारगेट करें, क्योंकि माएँ या ख़वातीन किसी घर की वो बाय करती हैं दोज प्रोडक्ट्स जो के घर में डेली यूज़ होती हैं. हाँ, अगर आप कोई बहुत एक्सपेंसिव प्रोडक्ट सेल करने जा रहे हैं जैसे कि गाड़ी है, घर है, इस तरह की चीज़ें, तो मेल को टारगेट करें, बिकॉज बहुत एक्सपेंसिव प्रोडक्ट के लिए मेल का डिसीजन ज़्यादा डोमिनेट करता है एज़ कम्पेयर टू फीमेल जो कि पाकिस्तान में होती हैं. सोशल क्लास एक ऐसी चीज़ है जो कि अफेक्ट करती है बायर की मोटिवेशन और उसके बिहेवियर को. सोशल क्लास ग्रुप ऑफ कंज्यूमर बेस्ड ऑन इनकम, एजुकेशन एंड ऑक्यूपेशन बनाते हैं. आपकी इनकम डिसाइड करेगी आपकी सोशल क्लास, आपके ऑक्यूपेशन डिसाइड करेगा सोशल क्लास, आपकी एजुकेशन डिसाइड करेगी सोशल क्लास, देन आप किस इलाके में रहते हैं, आपका नेबरहुड वो किस टाइप का है वो डिसाइड करेगा सोशल क्लास, आपका फैमिली बैकग्राउंड वो डिसाइड करेगा सोशल क्लास. सो विद इन अ कल्चर कंज्यूमर इन द सेम सोशल क्लास टेंड टू हैव सिमिलर परचेजेस. यूजली ऐसा देखने में आया किसी एक सोशल क्लास में जो लोग हैं वो एक ही तरह के प्रोडक्ट्स बाय करते हैं. इवन अक्रॉस कल्चर भी अगर आप देखें तो उस सोशल क्लास जो कि पाकिस्तान की सोशल क्लास है, जो दूसरे कंट्री की सोशल क्लास है, दोनों की परचेजिंग वो ऑलमोस्ट सिमिलर होंगी. एक स्टडी की गई जो कि MBA स्टूडेंट्स पे कंसिस्टेड थी, 38 कंट्रीज के नेशनलिटीज़ के MBA स्टूडेंट्स की परचेजिंग को एवेलुएट किया गया, और सरप्राइजिंगली ये उन्हें पता चला कि MBA स्टूडेंट्स तमाम कंट्रीज़ के जो बाय करते हैं प्रोडक्ट्स ऑलमोस्ट सेम होती हैं, उनके जो बिहेवियर होता है सेम होता है. द इम्पोर्टेंस ऑफ फिजिकल अपीयरेंस ऑफ अ प्रोडक्ट डिड वेरी फ्रॉम अमंग कल्चर्स, हाउएवर स्टिल फाइंडिंग्स such as these have motivated some global marketers to think in terms of global segments. दो के प्रोडक्ट्स जो कि सेल कर रहे थे कंट्री टू कंट्री, उसकी थोड़ी सी फिजिकल अपीयरेंस में चेंजिंग्स लाना पड़ता है as we have discussed earlier. But marketers के लिए अगर आप social class की base पे segment करें तो it is very easy to segment different cultures as a homogeneous segment based on this first one factor, that is social class and lifestyle rather than on national culture. So suggest ye karte hain ki aap segment kare countries ko based on their social class and lifestyle. Consumer buyers ko hum discuss kar chuke hain, ab let's discuss business buyers. Business buyer jo product purchase karte hain usually is dictated by one decision
कितना पैसा हम बचा सकते हैं और कितनी अच्छी प्रोडक्ट हम बाय कर सकते हैं। सो बिजनेस बायर की ज्यादा कोशिश ये होती है कि वो अच्छी से अच्छी प्रोडक्ट बाय करें और लो प्राइस में बाय करें। सो अगर आप जापान में हैं या पाकिस्तान में, बिजनेस बायर की कोशिश दोनों की सेम ही होगी कि वो अच्छी प्रोडक्ट और अच्छी प्राइस पे उसे मिले। इनफैक्ट बिजनेस टू बिजनेस मार्केटिंग इन ग्लोबल एरिना इज कंसिडरेबली इन्फ्लुएंस्ड बाय वेरियस कल्चरल फैक्टर्स। हम तो ये सिर्फ सोच रहे होते हैं कि बिजनेस बायर सिर्फ प्राइस और कॉस्ट और क्वालिटी को देखेगा, लेकिन इसके साथ साथ बहुत सारे कल्चरल वेरिएबल्स भी हैं जो कि बिजनेस बायर्स को अफेक्ट कर रहे होते हैं। फॉर एग्जाम्पल इन चाइना या जापान में अगर आप देखें तो बिजनेस डीलिंग से पहले, बिजनेस बाइंग या परचेजिंग से पहले इट इज़ कंसिडर्ड गुड कि आप स्मॉल छोटे गिफ्ट को एक्सचेंज करें। चाइनीज कल्चर में भी ये सिंबल है कि इसका मतलब है आई होप दिस फ्रेंडशिप विल लास्ट। हमारी जो बिजनेस पार्टनरशिप होने जा रही है, बिजनेस डील होने जा रही है, ये फ्रेंडशिप की बेस पे है और ये लास्ट करेगी फॉर लॉन्ग टाइम। इन लैटिन अमेरिका, यूरोप एंड अरब वर्ल्ड और ये जो कि छोटे गिफ्ट्स बिजनेस डीलिंग से पहले दिए जाएं, ये रिश्वत कंसिडर की जाती है और उसको हेट किया जाता है और इनअप्रोप्रिएट कंसिडर किया जाता है इन कल्चर्स में। सो आपने देखा जापान चाइना में जो बिजनेस डीलिंग में नॉर्म्स हैं वो यूएसए, लैटिन अमेरिका और अरब से काफ़ी डिफरेंट है। सो फॉरेन कंपनीज को जब ये अपनी ब्रांड्स या प्रोडक्ट्स लॉन्च करने जाए किसी और कंट्री में तो डिफरेंस को ये आपने कंसिडर करना है। ए नंबर ऑफ क्रॉस कल्चरल डिफरेंसेस कैन बी ऑब्जर्व्ड इन बायर मोटिवेशन एंड बिहेवियर बिकॉज बिजनेस मार्केट्स ऑफन इनकम्पास लॉन्गर टर्म रिलेशनशिप्स बिटवीन कंज्यूमर एंड सप्लायर। कल्चरल एटीट्यूड टुवर्ड्स सोशल रिलेशनशिप इज स्पेशली इंपॉर्टेंट कि कितना आप वैल्यू करते हैं सोशल रिलेशनशिप को, एक दूसरे के साथ रिलेशनशिप डेवलप करने को। सेल्स जो होती हैं यूजली ये नेगोशिएशन की बेस पे होती हैं। नेगोशिएशन जब होता है तो उसमें रिलेशनशिप का बहुत रोल होता है। इन एडिशन टू डीलिंग विद क्रॉस कल्चरल डिफरेंसेस इंटरनेशनल मार्केटियर्स इंक्रीजिंगली फाइंड देमसेल्फ्स सेलिंग टू मल्टीनेशनल फर्म्स हुज बायर्स बिहेवियर प्रेजेंट इट्स ओन चैलेंजेस। एक तो आपको कल्चरल डिफरेंसेस और दूसरा बायर बिहेवियर ऑफ मल्टीनेशनल फर्म्स, इनको भी अंडरस्टैंड करना बहुत जरूरी होता है। सो बायर्स जो कि बिजनेस बायर्स हैं उनकी नीड्स क्या हैं, इसको अंडरस्टैंड करने के लिए बहुत जरूरी है कि आप बिजनेस बायर्स को इन डेप्थ स्टडी करें कि व्हाट डू दे वांट। सबसे पहली चीज तो जो वी नो इज कॉस्ट परफॉर्मेंस क्राइटेरिया कि बायर्स जब भी चाहते हैं कि इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स हो या मशीनरी हो या कोई भी गुड हो, रॉ मटेरियल हो, वो यूजली डिसाइड करते हैं ऑन द बेसिस ऑफ कि यार ये कितनी हमें सस्ती मिलेगी और कितनी अच्छी मिलेगी। सो कॉस्ट एंड परफॉर्मेंस इज सम ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग्स के जो कि हेल्प करती हैं हमें अंडरस्टैंड करने में बिजनेस बायर्स को। सिमिलरली बिजनेस बायर इन डेवलप्ड कंट्रीज दे चूज दोज टेक्नोलॉजीज जो कि कैपिटल इंटेंसिव होती हैं बिकॉज ये चाहते हैं कि अच्छी टेक्नोलॉजी की प्रोडक्ट हमें मिले। ये हम आगे भी डिस्कस करेंगे। सम कंसिडरेशन जो कि बी टू बी सेल्स में आती हैं वो ये है कि हमारा सप्लायर्स कितना बड़ा है, कितना अच्छा है, कितने उसके साथ हमारे रिलेशनशिप अच्छे हैं। ये अच्छी कंपनीज, फॉरेन कंपनीज वो प्रेफर करती हैं कि बड़े सप्लायर्स हों एज कम्पेयर टू स्मॉल सप्लायर्स। सो अकाउंट मैनेजमेंट इज़ वन थिंग जो कि वन ऑफ द इम्पोर्टेंट थिंग है जो कंसिडर करते हैं वाइल डिसाइडिंग अबाउट द बिजनेस डील। अनदर थिंग इज सर्विस क्वालिटी जो कि अगेन हमें हेल्प करती है वाइल डिसाइडिंग अबाउट अवर बिजनेस बायर्स। अनदर थिंग जो कि हम देखते हैं इट इज कैपिटल इंटेंसिव टेक्नोलॉजीज या लेबर इंटेंसिव टेक्नोलॉजीज जो कि कंट्रीज हैं, रिच कंट्रीज हैं जहाँ पे लेबर कम है और दे वांट कैपिटल इंटेंसिव टेक्नोलॉजीज, मशीनरीज, रोबोट्स जहाँ पे काम ऑटोमेटिकली हो, और दोज कंट्रीज जहाँ पे लेबर ज़्यादा है दे वांट लेबर इंटेंसिव टेक्नोलॉजीज, वहाँ पे लेबर सस्ती होगी, वो ये चाहेंगे इंस्टेड ऑफ ऑटोमेटिक मशीन्स हमें वो वाली प्रोडक्ट सेल की जाएँ, वो वाली मशीन सेल की जाएँ जहाँ पे लेबर का यूज़ ज़्यादा हो। जैसे कि चाइना है वहाँ पे सरप्लस लेबर है तो वो चाहेंगे लेबर इंटेंसिव टेक्नोलॉजी हमें सेल की जाए। बट डेवलप कंट्रीज जैसे कि यूके, यूएस,
स्विट्जरलैंड, फ्रांस हैं, वो चाहेंगे कि हमें लेबर सेविंग टेक्नोलॉजी वाली प्रोडक्ट सेल की जाए एज कम्पेयर टू लेबर कंज्यूमिंग टेक्नोलॉजीज. सो बिजनेस बायर इन डेवलपिंग कंट्रीज यूजली चूज लेबर इंटेंसिव टेक्नोलॉजीज. लेबर इज चीपर देयर एंड कैपिटल इज मोर एक्सपेंसिव देयर. सो न्यूली इंडस्ट्राइज कंट्रीज जो हैं सच एज बहुत सारी एशिया में जैसे कि साउथ कोरिया है, ताइवान ताइवान है और सिंगापुर है, ये बहुत जल्दी से इम्पोर्टेंट मार्केट फॉर इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स बनती जा रही हैं. और एशिया पैसिफिक जो है, इट ओवरटुक नॉर्थ अमेरिका एंड यूरोप एज मेजर मार्केट फॉर न्यू एलिवेटर सेल्स. स्टिल सम डिफरेंसेस कैन बी ऑब्जर्व इन बायर नीड्स एंड वॉन्ट्स इन दीज मार्केट्स. बिजनेस बायर जो है दे लुक फॉर लॉन्ग टर्म कमिटमेंट फ्रॉम देयर सप्लायर्स. इन कंट्रीज में यूजली चाहते हैं कि ज़्यादा रिलेशनशिप हमारा लॉन्ग टर्म हो सप्लायर्स के साथ. दे एक्सचेंज और दे एक्सपेक्ट टू सी फॉरेन फर्म्स अडॉप्ट प्रोडक्ट टू लोकल नीड्स एंड कमिट देम सेल्फ फॉर फ्रीक्वेंट कॉन्टेक्ट विद द बायर. अब जो ग्लोबल कंपेटिटर है उसको एक्सपेक्ट करना चाहिए कि मेरी जो स्टॉक है वेल स्टॉक होने चाहिए हमारे गुड्स एंड सर्विसेज. सेकेंडली हमारा टेक्निकल स्टाफ और सेल्स ऑफिसर जो हैं वो लोकल मार्केट के नॉलेज हो, उन्हें वो जानते हों और उनके अच्छे खासे रिलेशनशिप भी डेवलप्ड हो चुके हों. डेवलपिंग बिजनेस रिलेशनशिप बहुत इंपॉर्टेंट है कंट्रीज में और बी टू बी सेल्स में. बी टू बी सेल्स इन्वॉल्व यूजली ऑन गोइंग रिलेशनशिप. इसकी बी टू बी सेल्स में होता ही है कि आप रिलेशनशिप और ट्रस्ट की बेस पे बहुत सारी सेल्स कर रहे होते हैं. जब ये बिल्ड करते हैं आप रिलेशनशिप तो इसमें बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं, जिसमें एक सोशल एक्सचेंज प्रोसेस इज अ थिंग जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होती है. फॉर एग्जाम्पल सेल्स में इन्वॉल्व द डिज़ाइन एंड डिलीवरी ऑफ कस्टमाइज प्रोडक्ट्स और आफ्टर सेल सर्विस में भी इम्पोर्टेंट कॉम्पोनेंट ऑफ दैट प्रोडक्ट. अब ये जो बिजनेस रिलेशनशिप है ये बेस होते हैं म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग, पास्ट एक्सपीरियंस एंड एक्सपेक्टेशंस फॉर द फ्यूचर. वहाँ पे सोशल एक्सचेंज प्रोसेस की बहुत इंपॉर्टेंस आ जाती है. वन फर्म जो कि यूजली बट नॉट ऑलवेज द सप्लायर ये इनिशिएटिव लेती है टू कॉन्टेक्ट द बायर और उससे जाके कहती है कि हमारे से आप बाय प्रोडक्ट करो. इफ़ द अदर फर्म रिस्पॉन्स या जो कमिटमेंट्स या ग्रेजुअली बनाती है और रिस्पॉन्स करती है एकदम कभी भी नहीं वो कह देते कि यस हम आपसे बाय करेंगे. ये रिलेशनशिप डेवलप करते हुए थोड़ा सा टाइम लगता है. अब द पार्टीज डिटरमिन हाउ टू कोऑर्डिनेट देयर एक्टिविटीज. ट्रस्ट इज इस्टेब्लिश एंड कमिटमेंट टू कंटिन्यू रिलेशनशिप अराइज होती है. एकदम नहीं होता, ग्रेजुअल होता है. द फर्म्स में बिकम इंक्रीजिंगली इंटरडिपेंडेंट सच एज एग्रिंग टू डेवलप अ न्यू प्रोडक्ट टुगेदर. एंड सेलर और बायर मे बी कम फ्रॉम डिफरेंट कल्चर बट दे हैव टू कम ऑन एग्रीमेंट ऑन सर्टन टर्म्स. उसमें सबसे पहले है कि आपस में रिलेशनशिप कितना अच्छा डिवेलप वो करते हैं. सो निगोशिएशन भी करते हुए बहुत सारे क्रॉस कल्चरल फैक्टर्स को अंडरस्टैंड करना बहुत ज़रूरी है. ये ग्लोबल मार्केट्स के एक पर्टिकुलर चैलेंज है कि निगोशिएशन कैसे की जाए. अब रशियन जो अमेरिकन के साथ निगोशिएशन करते हैं तो रशियन की कोशिश होती है कि वो किसी तरीके से अमेरिकन को डिस्टर्ब करें, किसी तरीके से उनका टेस्ट लेते रहें. वो अजीबोगरीब उनसे डिमांड करेंगे थिंग्स की, प्रोडक्ट्स की या फेवर्स की जो अमेरिकन यूज टू नहीं होते. बट एक गुड कंपनी जो अमेरिकन है उसको अंडरस्टैंड करना चाहिए वी हैव टू लुक फॉर द कल्चरल differences. So cross cultural negotiation are a particular challenge to global marketeers. बहुत सारी अमेरिकन कंपनीज जब वो चाइना में एंटर हो रही थी तो चाइनीज की बहुत सारी जो negotiations हैं, ways of negotiation वो new थे for the Americans, जिसकी वजह से उनकी आपस में commitment और social exchange होते हुए problem हो रहा था. अब अमेरिकन जो चाहते थे कि वो निगोशिएट क्लियर लीगल कॉन्ट्रैक्ट विद चाइनीज क्लाइंट्स एंड पार्टनर्स, जबकि चाइनीज समझते थे इस तरह अगर किया जाए दैट मींस कि अमेरिकन हमें ट्रस्ट नहीं कर रहे और वो हमें बिट्रे करने के लिए जल्दी कर रहे हैं. जापानीज कंपनीज ने ये देखा और उन्होंने वो अंडरस्टैंड किया चाइनीज कल्चर और दे केम इन निगोशिएशन विद जापानीज फर्म्स और अच्छे तरीके से उन्होंने डीलिंग की और वो एंटर जल्दी हो गए जापानीज चाइनीज मार्केट में. क्योंकि निगोशिएशन जो होती है इन्वॉल्व करती है मैनी एस्पेक्ट ऑफ द कल्चर, सोशल रिलेशनशिप, एटीट्यूड टुवर्ड्स पावर, परसेप्शन ऑफ टाइम एंड ऑफ कोर्स लैंग्वेज, दे मस्ट बी अंडरटेकन विद ग्रेटेस्ट कल्चरल सेंसिटिविटी. आपको अंडरस्टैंड करना चाहिए ये सारी चीज़ें वाइल
negotiating with those foreign companies. Especially language is बहुत important thing है जो कि आपको understand करनी चाहिए. अब continue relationship develop करने के लिए between global buyer और global seller जो है उसमें ज़रूरी है कि आप understand करें कि इनका power distance क्या है. ये masculine society है या feminine society, individualistic society या collective society है. इनकी perception of time क्या है और इनका attitude towards power क्या है. social relationship को ये कितने importance देते हैं. so इस तरह आपको ये help करेगा globally आपने products और services को sell करने में. so business buyers की needs क्या होती हैं. इनकी usually needs होती हैं सबसे पहली के cost ये अपनी save करना चाहते हैं और performance of product को ये देखते हैं कि अच्छी हो. large suppliers को ये prefer करते हैं. account management एक उनकी और need है. service quality को ये देखते हैं कितनी अच्छी service quality हमें दी जा सकती है. then economic situation या labor cost is another thing जो के very important है उस country के लिए या उस country की जो global supplier को into account लेनी चाहिए. Developing business relationship पे बहुत सारी बात हम already कर चुके हैं कि business relationship are based on mutual understanding, past experiences and expectation for the future. And building business relationship involves social exchange process and cross-cultural negotiations are particular challenge to global marketers. ये सारी things हम already discuss कर चुके हैं. So आज के lecture में हमने बहुत सारी new things and discuss की जो कि global market को understand करने में हमें बहुत helping हो सकती हैं. इसमें हमने सबसे पहले discussion start की by understanding buyers जो consumer buyers हैं जो कि product अपने लिए लेते हैं जो consumer markets को हमने देखा. then हमने business market की discussion भी की. business markets और consumer markets में हमने difference देखा कि business markets वो markets होती हैं जहाँ पे आप products buy करते हैं to develop another products या और develop करने के लिए आप buy करते हैं. then consumer markets में usually ये होता है कि consumer buy करते हैं products अपनी consumption के लिए. अब consumer बहुत सारी चीजों से influence होता है. जैसे हमने बात की कि consumer influence होगा motivation से कि क्या ऐसी need है क्या ऐसी thing है कि उसे motivate कर रही है वो product buy करे. इसमें Maslow hierarchy of need देखी हमने कि consumer की needs starts होती हैं from biogenic need या physiological needs जिसमें food, shelter, sex, water and other things आ जाती हैं जो के survival के लिए बहुत जरूरी हैं. then second need आ जाती है security need. आप safety अपनी चाहते हो, security चाहते हो, आपको अपना future save करना है, अपने physically और emotionally अपने आप को आप सेव करते हो. देन आपकी थर्ड नीड आ जाती है सोशल नीड. जब आपकी दो पहली नीड सेटिस्फाई हो जाती है तो आपकी कोशिश होती है आपके फ्रेंड्स हों, आपको लव करने वाले लोग हों, आपके एक्वेंटिसेस हों, आपको जान पहचान वाले बहुत सारे लोग हों. देन आपके फोर्थ लेवल की नीड आ जाती है जिसमें आप कहते हैं कि एस्टीम नीड या ईगो नीड. आपकी जब बाकी दो नीड्स सेटिस्फाई हो जाती हैं तो आपकी कोशिश होती है कि आप अपनी सेल्फ इमेज को इम्प्रूव करें, एस्टीम को इम्प्रूव करें और आप एक्सपेंसिव प्रोडक्ट्स बाय करते हैं. देन हमने सेल्फ एक्चुअलाइजेशन की नीड को डिस्कस किया कि आप अपने पोटेंशियल को अचीव करने के लिए आप प्रोडक्ट्स बाय करते हो. हमने डिस्कस किया कि एबिलिटी टू बाय एंड कंज्यूमर बिहेवियर ये बहुत इंपॉर्टेंट थिंग्स थी जो कि अंडरस्टैंड करने में हमें हेल्प करती हैं कंज्यूमर की परचेजिंग बिहेवियर को. और थर्ड थिंग इज कंज्यूमर नीड्स. एबिलिटी टू बाय को हमने देखते हुए कहा कि ये बहुत सारी चीज़ें मेजर करते हैं जैसे कि उस कंट्री की वेल्थ पर कैपिटा इनकम एंड ग्रॉस नेशनल इनकम. ये तीन चीज़ें हैं जो मेजर करती हैं कंज्यूमर की वेल्थ को या कंज्यूमर सॉरी जो मेजर करती हैं कंट्री की वेल्थ को और कंज्यूमर की परचेजिंग पावर को. देन हमने बिजनेस मार्केट की डिस्कशन की. बिजनेस मार्केट के बिहेवियर भी हमने डिस्कस किया कि इज नॉट वेरी डिफरेंट फ्रॉम कंज्यूमर बाइंग बिहेवियर. बिजनेस की मार्केट के ऊपर भी कल्चरल इफेक्ट्स बहुत ज़्यादा होते हैं, सोशल इफेक्ट्स बहुत ज़्यादा होते हैं, उनके ऊपर इन चीज़ों का इन्फ्लुएंस काफ़ी ज़्यादा होता है. निगोसिएशन करते हुए, डेवलप करते हुए रिलेशनशिप, आपको ये सारे फैक्टर्स अंडर कंसिडरेशन रखने चाहिए. आज का लेक्चर यहाँ पे अख्तिताम पर पज़ीर होता है. हमने आज के लेक्चर में इम्पोर्टेंट टॉपिक्स डिस्कस किए. ये पार्ट वन था या पार्ट ए था कंज्यूमर ग्लोबल मार्केट्स का या ग्लोबल बायर बिहेवियर का. पार्ट बी हमारा नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस होगा. अगले लेक्चर तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए. अल्लाह हाफिज़.